.38 रिवॉल्वर बोलते हैं इसे। ये होती है आपके पास तो भागने में ना आपकी सांस फूलती ना मेरा पसीना निकलता। दूर से ही तान देते ऊपर पहुंच गया होता अब तक। निशाना भी लगाने की जरूरत न पड़ती, खुद ही लगा लेती निशाना भी। ऑटोमेटिक है। दिखने में तो एवन है। कितने की है बे? ज्यादा की नहीं है, जितना पैसा लिया था उसे 20,000 और। क्या? अच्छा आपके लिए डिस्काउंट 10,000 दे दो और दे लो। हिसाब बराबर है कि नहीं? और जरा संभाल के ले जाइयो और चलाइयो मत। क्यों बे? चलाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, दिखाने से ही काम हो जाएगा। चलाएगा कैसे बे जब गोली नहीं दी है? अब तो गोली दी है, बाद में गोली भी दे दूंगा।